ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं है, बनाया जा रहा है आपका। क्या बात कर रहे हैं? ये जो तुम्हारी स्क्रीन पर इमरजेंसी दिखाई जा रही है और ये जो कानों में चुभने वाली आवाज़ है, इन लोगों ने इसे ऐसा बना दिया है जैसे आज ही दुनिया खत्म होने वाली है। और तुम मानोगे नहीं, इस 5 सेकंड के विजुअल से तुम्हें मैनिपुलेट किया जा रहा है। इसके पीछे पूरी साइकोलॉजी है दोस्त। देखो, इस लाल रंग से न्यूज़ का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हमारा दिमाग इस लाल रंग को देखकर हमेशा खतरे से जोड़ता है। अब जैसे ही तुम अपनी स्क्रीन पर इस विजुअल को देखते हो, तुम्हारा ब्रेन सर्वाइवल मोड में चला जाता है। उन्हें पता है कि जब तक तुम डरोगे नहीं तब तक उनके चैनल पे टिके हुए नहीं रहोगे। ये जो कानों में चुभने वाली आवाज है, ये जो तुम्हारा बैकग्राउंड म्यूजिक है, ये तुम्हारे दिमाग के उस हिस्से में हमला करता है जो डर को पहचानता है। और जैसे ही ये बैकग्राउंड म्यूजिक बजता है, तुम्हारा दिमाग स्ट्रेस हार्मोन छोड़ने लगता है। अब इससे तुम्हारी हार्ट बीट बढ़ती है और तुम्हारी जो सोचने समझने का दिमाग है, प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स, वो थोड़ी देर के लिए शांत हो जाता है। और मजे की बात तो ये है कि 90% ब्रेकिंग न्यूज ब्रेकिंग होती भी नहीं है, जितना ये लोग स्क्रीन पर दिखाते हैं। पर वैसे ये लोग अगर ऐसा करेंगे नहीं, एंकर्स चिल्लाएंगे नहीं, तो टीआरपी कहाँ से मिलेगी? मीडिया तुम्हारी थिंकिंग को कैसे शेप करता है, अगर इसे समझना है तो एक फॉलो तो बनता है।